हेलो गाइस, आज फिर से चल पड़े हम इन टेढ़े मेढ़े रास्तों से अपनी ऑनलाइन डिलीवरी लाने। जी हाँ, हमारे यहाँ होम डिलीवरी नहीं, सड़क डिलीवरी होती है। इसीलिए हम इन मक्की के खेतों में से टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर जाएंगे अपनी डिलीवरी लाने। इस रास्ता है जहाँ पर अगर कोई फंस जाए तो उसका निकलना मुश्किल होगा, लेकिन इस रास्ते से हम पार होकर सामने ये जो सड़क है, यहाँ पक्की सड़क है, यहाँ से होते हुए हम अपनी डिलीवरी लाएंगे। सामने दुकान पर डिलीवरी वाले भैया हमारा वेट कर रहे हैं और हम उनसे डिलीवरी लेकर अपने घर की ओर चल पड़े। अब घर जाके देखेंगे कि ये वही आया है जो हमने मंगवाया है या फिर मोए मोए हो गया है। जी हाँ, जो मंगवाया था वही